السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدر محترم علماء کرام بزرگوں دوستوں ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں میں نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 185 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے فکر آخرت اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ ہم اور آپ یہاں جمع ہیں اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے آمین اس کے بعد میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلایا اللہ مجھے حق بات کہنے خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے آمین الحمدللہ جتنے بھائی یہاں آئے ہوئے ہیں جتنی بہنیں یہاں موجود ہیں سب لوگوں کو چار انعام مل گیا چار انعام کیا ہے صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا کتاب نمبر 48 باب نمبر 11 حدیث نمبر 2699 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ جتنے لوگ اللہ تعالیٰ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں اور اللہ کی کتاب پڑھی جاتی ہے دنیا کی دوسری کتاب پڑھتے رہیے چار انعام نہیں ملے گا لیکن اللہ کی کتاب پڑھیے گا تو چار انعام فکس ہے اور اللہ کی کتاب کیا ہے قرآن کریم ہے تو کیا ہے الا نزلت علیہم السکینہ شانتی ہی شانتی ہے پھر اس کے بعد نمبر 2 رحمت اور چاہیے بھی اس کے بعد نمبر 3 فرشتے پر بچھائے ہوئے ہیں جتنے بھائی یہاں موجود ہیں بہنیں موجود ہیں سب کے لیے فرشتوں نے پر بچھا دیا ہم گناہگاروں کے لیے فرشتے اپنا پر بچھا دے اس سے اور بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے اور چوتھا انعام جو سب سے بڑا ہے اللہ تعالیٰ سب لوگوں کا نام لے رہے ہیں مولوی صاحب ایک دو لوگوں کا نام لے سکتے ہیں آپ کا نام کیا آپ کا نام کیا آپ کا نام کیا آپ کا نام کیا لیکن اللہ تعالیٰ سب لوگوں کا نام لے رہے ہیں بھائیوں کا بھی نام لے رہے ہیں بہنوں کا بھی نام لے رہے ہیں بچوں کا بھی نام لے رہے ہیں جتنے لوگ یہاں موجود ہیں سب کا نام لے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم گناہ گاروں کا نام لے لے اس سے اور بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ پانچواں انعام بھی ہوتا ہے جیسے جو ذمہ دار کراتے ہیں تو وہ چاہے آپ کو ٹھنڈا پلائیں گے یا گرم پلائیں گے ٹھنڈا سے مراد کیا ہے بھائی ٹھنڈا کوئی بھی آئٹم ہوگا یا پھر گرم سے مراد کیا ہے چائے وغیرہ بھی پلاتے ہیں کہیں کہیں تو ایسا انتظام ہوتا ہے دعا کرتے رہیے یہ انتظام ہو جائے اللہ توفیق دے آمین میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے یہ مجلس سجائی ہے اللہ تعالیٰ ان کے میزان حسنات میں جگہ دے دے ان کی ان کوششوں کو قبول فرما لے آمین اور مال لگایا اللہ ان کے مال میں برکت دے اور جن لوگوں نے مال نہیں لگایا اللہ ان کے مال میں ڈبل برکت دے دے ارے مولوی صاحب مال بھی نہیں لگایا اور ڈبل برکت تاکہ آئندہ سال دونوں سال کا ملا کے پیسہ دے دے اللہ تعالیٰ ہر ایک کے مال کی حفاظت فرمائے آمین سامعین کرام میرا عنوان ہے فکر آخرت یہ دو ورڈ ہے ایک ہے فکر اور ایک ہے آخرت فکر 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 اب دنیا میں دیکھیے ہمیں اور آپ کو فکر ہے روٹی کپڑا اور مکان بس ختم نام کپڑا مکان بس یہی ہے اور کچھ نہیں پوری محنت ہو رہی ہے پوری محنت ہم اور آپ کر رہے ہیں 40 سال کے لیے 50 سال کے لیے 60 سال کے لیے بس اس زیادہ نہیں ہے لیکن جیسے ہم اور آپ مریں گے تو کیا ہوگا ہمارے نام کے آگے لگ جائے گا مرحوم دنیا میں تو بہت نام کے لیے مرتے تھے
लेकिन आगे लग गया मरहूम। जब ज़रा सांस चल रही थी और आईसीयू में डाला तो नाम था फलाने भैया को अंदर डाला गया है, लेकिन जैसे ही सांस निकल गई कोई बता दे यहाँ कि ये कहा जाता है कि फलाने भैया अभी बाहर निकलेंगे। क्या कहा जाता है? फलाने भैया की लाश अभी निकलेगी। मेरे भाइयों ऐसा ही है। फिकर, क्या चीज़ की फिकर? होता क्या है तो नाम के आगे मरहूम लिख दिया गया। जो कपड़ा हम और आप पहने हुए हैं ये सब निकाल लिया जाएगा, और वो कपड़ा मिलेगा जिसको हमने और आपने ख़रीदा ही नहीं है। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, किसी भाई के घर पे खुद के लिए कफन खरीदा हुआ मौजूद है? अरे भाई सवाल समझ में आएगी? नहीं है क्या? नहीं है। कोई दूसरा लेकर आएगा, और जिसने कफन बनाया क्या मालूम वो अपने बनाए हुए कफन को पहनेगा कि नहीं पहनेगा, पता ही नहीं। और जो कफन बेचा वो तो बेच दिया, लेकिन जो खरीदा कोई दूसरा खरीद के ला रहा है। यानी कपड़ा भी हमें और आपको अपना नसीब नहीं है। मेरे भाइयों पूरी फिक्र हो रही है। कफन भी हम खुद खरीद के नहीं रखते, दूसरा ला के देगा। चलिए, दो गज जमी के लिए भाग रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं दुनिया के अंदर, अपने घर को हमने जन्नत बना लिया। आपको मालूम है किसी किसी घर के अंदर सिर्फ टॉयलेट जो है टॉयलेट वो 15 लाख या 20 लाख का बना हुआ है। यानी पेट के अंदर का निकालने के लिए 15 लाख, तो डालने के लिए कितने लाख का बनाया होगा? अल्लाह सही आपने कहा, 50 लाख का। ये मामूली मूली साहब बता रहे हैं। मेरे भाइयों घर को जन्नत बना लिया, लेकिन जन्नत में घर नहीं बना सके। जुमला समझ में आया? घर जन्नत बना हुआ लेकिन जन्नत में घर बनाना उसकी फिक्र। मेरे भाइयों हमें और आपको फिक्र करनी है। दुनिया में देख लीजिए फिक्र, अगर अरब देश में कमाने के लिए जाना पासपोर्ट बनाना है, या दूसरे मुल्क में जाना पासपोर्ट वीज़ा, मरने के बाद भी पासपोर्ट लगेगा वीज़ा लगेगा? अरे मौली साहब ये क्या बोल रहे हैं, मरने के बाद भी पासपोर्ट और वीज़ा लगेगा? हाँ भाई लगेगा, ज़रा साथ दीजिएगा। कैसे? हम पासपोर्ट लगवा देते हैं आपका और वीज़ा लगवा देते हैं। कभी कभी क्या होता, अरब दुनिया में अगर जाना हो तो थोड़ी बहुत अरबी हम और आप सीख लेते। जैसे एक सदीक ने अपने कफील से कहा, अंता बिंत व अना बिंत सवा सवा अनारो सफ़र। उसका माना समझे? अंता बिंत व अना बिंत सवा सवा अनारो सफ़र। मेरी बेटी की शादी है जैसा कि आपके पास बेटी है, तो अब मैं जा रहा हूँ अपनी बेटी की शादी में, मैं रहूँगा नहीं, अनारो सफ़र। यानी 2-4 महीने में अरबी सीख गया और पहले सीख लेता ताल, या हाजी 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 अल्लाह हराम अल्लाह हराम। यानी पूरी फिक्र है, मेहनत है कि हमें और आपको कहीं जाना है, मरने के बाद जहाँ जाना है वहाँ के लिए कितनी फिक्र हो रही है। आइए देखते हैं मरने के बाद का पासपोर्ट क्या है और मरने के बाद का वीज़ा क्या है। आप जानते हैं मरने के बाद का पासपोर्ट क्या है? कौन बताएंगे भाई? लग रहा मौली साहब आज हार्ड उर्दू में बात कर रहे हैं इसलिए बात समझ में नहीं आ रही है। मरने के बाद का पासपोर्ट क्या है ईमान वालों के लिए? ईमान पासपोर्ट है। और वीज़ा कौन सा है? अमल वीज़ा है। अगर अच्छा अमल रहेगा तो फ़ायदा, और अगर नहीं रहेगा तो गए काम से। आइए देखते चले सही बुखारी किताबुल जनाइज किताब नंबर 23 हदीस नंबर 1380 1380। इज़ा वज़ियतिल जनाज़ा फ़हतमलहर रिजाल अला अनाक़हिम फ़इन कानत सालिहतन क़ालत क़द्दिमूनी क़द्दिमूनी व इन कानत गैर सालिहतन क़ालत या वैलहा अइन यज़हबून बिहा यस्मअ सौतहा कुल्लु शैइन इल्ला अल-इंसान वलौ समिअहा अल-इंसान लसैक़ा। जनाज़ा तैयार हो गया है, कोई साथ नहीं जाएगा। मैं बाबा के साथ कब्र में जाऊंगा, मैं अम्मी के साथ कब्र में जाऊंगा। हम और आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, बच्चों को नहीं बना रहे हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं। बाबा के साथ कोई नहीं जाएगा। क्या क्या दुनिया से साहिब अमवाल गए, दौलत न गई साथ ना अतफाल गए, पहुंचा लहद तक तो आए सब लोग, लहद माने कब्र, साथ गए तो अमाल गए, बस हमारे अमाल जाने वाले। मेरे भाइयों यही है हमारा असली वीज़ा। और पासपोर्ट तो लगवा दूं पहले? जनाजा तैयार है,
लाद लिए चले, लेके चले। ओ हम भी दूसरे के सहारे चल रहे हैं? नहीं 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 नहीं, मैं तो कब्र में खुद से चला जाऊंगा। जी नहीं भाई, दूसरे ही लेके जाएंगे, हर तरफ दूसरा दूसरा, फिर भी हमारी जिंदगी में क्या मैं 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 इशू। अरे जब हम पैदा हुए तो नाम दूसरे ने रखा, जब हम पैदा हुए कपड़ा दूसरे ने पहनाया, और जब हम मरे तो कपड़ा भी दूसरे ने पहनाया, जब हम मरे तो कब्रिस्तान तक दूसरे ने पहुंचाया, तो ये मैं क्या भाई, ये मैं क्या कर रहा है मेरे भाई? ओ फिकर, जनाजा तैयार है, लेक नेक है, ठीक है, चलो जल्दी ले चलो। इसका मतलब जनाजा बोलता भी है, मुर्दे बोलते हैं, सिर्फ लोगों ने उड़ा दिया है, सुनते हैं। अल्लाह सुनाते तो सुनते, लेकिन वो बोलते भी हैं। और अगर आदमी बुरा है क्योंकि उसका पासपोर्ट सही नहीं है, अच्छा वाला नहीं लगाया, तो मुल्क में पकड़ लेंगे कि नहीं लेंगे? तो वहाँ भी पकड़ी हो जाएगा, ख़त्म, शुरू गए। नेक नहीं है, हाय लोग कहाँ लिए जा रहे हैं ये आवाज़। ओहो, इंसान और जिन्नात के अलावा दुनिया की तमाम चीज़ सुनती है। हज़रत इंसान अगर सुन ले तो बेहोश हो जाए। चलिए कब्र के अंदर चले गए, अब क्या होगा? और तीन सवाल के लिए तैयारी कर लीजिए। फिकर, जिस तरह दुनिया की फिकर है आखिरत की फिकर, बस तीन ही सवाल है। और कभी कभी इसको मैं बोल देता हूँ चार सवाल है, बस चार सवाल के लिए हम और आप 60 साल ज़िंदगी गुजारे फिर भी हल नहीं हुआ। और अगर दुनियावी पर्चा आउट हो जाए तो कितने के नंबर अच्छे आ जाए। तो भाई नकल के लिए भी अकल चाहिए, और अल्लाह ने पहले से पर्चा आउट कर दिया है भाई। हमारा पर्चा बस चार ही है, वो बहुत छोटा छोटा। इससे यह पता चला हमें और आपको भी सवाल छोटा बनाना चाहिए। कितने लोग क्या करते, अपना इल्म दिखाने के लिए लंबा सवाल बना देते और परेशान करते। सिर्फ चार सवाल बनाइए भाई, ज़्यादा नहीं मत बनाइए, तीन सवाल बनाइए। ज़्यादा क्यों बना रहे हैं, 20-20 सवाल, 50-50 सवाल। अच्छा भाई कॉलेज में कितने सवाल बनते भाई, कॉलेज वाले कोई भाई हैं? आए 35। और मदरसे में कितने सवाल बनते भाई, 8 से 10? शेख साहब बोले, हाफिज साहब, 8 से 10। अल्लाह ताला का सवाल बहुत आसान, सिर्फ चार, उसको तीन ही में कर लीजिए, खत्म, ज़्यादा नहीं। कहा को ज़्यादा थकाने का लोगों को, तैयारी है। दलील सुनना भी दाऊद, किताब सुनना, किताब नंबर 39, हदीस नंबर 4752, 4752। मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? देखिए छोटा सा सवाल, बस ख़त्म। अब उसको रट्टा मारने का, कितने लोग बोलते मौली साहब हमको तो अरबी नहीं आती। आजकल फ़खर वाली ज़बान आ गई। कौन सी है भाई फ़खर वाली? इंग्लिश। हाउ आर यू? आई एम फाइन। सर गुड, एक्सेलेंट। मेरा बेटा क्या इंग्लिश में बात कर रहा। और कभी कभी लोग मौलवी को देखकर भी ऐसी इंग्लिश बघाड़ते कि बेचारे मौलवी को डाउन कर रहे। किसी हम ही लोगों को इंग्लिश आती है, तो मौलाना लोगों को भी मैं कहता हूँ आप अरबी में चालू पड़ जाइए। अंत बिन दुआना बिन सवा सवा ना रो सफ़र है शाहजा है हाजी अल हराम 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 हराम। यानी लोग छाना चाहते हैं। मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? अरबी में होगा, इंग्लिश में नहीं, हिंदी में नहीं, और दूसरी जबान में नहीं। अरबी तो हम और आप सीखते नहीं। अरबी निकाले चर्बी, फारसी निकाले तेल, उर्दू है कुछ कुछ, हिंदी है खेल। तेरा रब कौन है? अब रट्टा मारिए, रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह। रट्टा मारने से नहीं होगा। जो अल्लाह को मानेगा और अल्लाह की मानेगा, दो चीज़ है, जो एक अल्लाह को मानेगा और एक अल्लाह की मानेगा, आराम से अल्लाह ताला उसकी ज़बान पे ला देंगे। अल्लाह हम सब लोगों की ज़बान पर बस ये सवाल का जवाब आसान कर दे। ज़ोर से बोलिए आमीन। दूसरा सवाल, मा दीनुक, तेरा दीन क्या है? दीन या इस्लाम? मेरा दीन इस्लाम है। फ़ख्र के साथ कहिए भाई, हम और आप अपने इस्लाम को छोड़ के चल रहे हैं इल्ला माशाल्लाह। कहीं कहीं लोग दाढ़ी छिला के घूमते, अब मौली साहब खोल के बोलते तो लोग बोलते मौली साहब आप हंसाते हैं। मैं ना हंसाता हूँ ना मैं फंसाता हूँ, आईना दिखा देता हूँ। अच्छा ये बताइए, पूरे जंगल में दाढ़ी वाला कौन है? आए बब्बर शेर। जितने शेर होते सबको दाढ़ी होती, होती कि नहीं होती? होती, सही बोले। और शेरनी को दाढ़ी होती क्या? रे भाई, और सोसाइटी का राजा कौन है? शेर, नौजवान। तो हमको शेर बन के रहना या शेरनी बन के रहना, क्या है समझ में नहीं आता। मौली साहब कैसे समझाने जाए? याद रखिएगा, मरने के बाद एक ही सुन्नत हमारे साथ कब्र में जाएगी। कौन सी सुन्नत है वो? दाढ़ी वाली सुन्नत। माशाल्लाह अहसन, क्यों इस्लाम प्यारा? वाह भाई वाह। आजकल देख लीजिए ख्वातीन के अंदर तंग चुस्त
बारीक मुख्तसर। किसी शायर ने कहा, कमी लिबास की तन पे अजीब लगती है, कमी लिबास की तन पे अजीब लगती है, अमीर बाप की बेटी गरीब लगती है। ये क्या स्कर्ट पहन के चल रही है? अब बोलते इस्लाम प्यारा है। चैलेंज करता हूँ, हो सकता हैदराबाद में चैलेंज कबूल हो जाएगा, लेकिन दूसरी जगह नहीं हुआ। एक भी दुकान बताइए जहाँ फुल आस्तीन का बेबी के लिए, बच्ची के लिए कपड़ा मिलता हो। यहाँ हो सकता आप लोग मेरा चैलेंज कबूल कर लेंगे कि हाँ मौली साहब मिलता है, लेकिन ऐसा मोटा वाला मिलता है क्या जो जिस्म नज़र ना आए? हाँ मौली साहब एकाक दुकान है, लेकिन आपको मालूम है ज़्यादा दुकान नहीं है। क्यों? इसलिए कि मार्केट में कोई ख़रीदार नहीं है। नाम दो लेते इस्लाम प्यारा है तो ज़बान पे चढ़ेगा, मेरा दीन इस्लाम है। मेरे भाइयों अमल कीजिएगा तो वहाँ होगा, इसलिए ज़रा अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए। तीसरा, जो भेजे गए थे उनके बारे में क्या कहते हो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानता है वही कामयाब है। एक चौथा सवाल और है, वमा युद्री का, आपको कैसे पता चला? ये सवाल निशान लगता ना इस तरह, कैसे पता चला? तो आदमी जवाब देगा, करा तो किताब अल्लाह फ़ामन तो भी व सद्दक तो, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, मैं ईमान लाया और मैंने सच्चा जाना। इसलिए मेरे भाई कुरान से जुड़ के रहिए, फिर देखिए फ़ायदा कितना है। तैयारी हमने और आपने कर ली, जिस तरह दुनिया में पासपोर्ट की तैयारी, वीज़ा की तैयारी, और अगर ठंडी का मौसम आ जाए तो तैयारी, भाई कोट वोट लेकर आना है, और गर्मी का मौसम आ जाए तो एसी लगाने का और ठंडा पानी पीने का वगैरह वगैरह, और ठंडी में ज़रा हीटर वगैरह, सब पूरी तैयारी, हर चीज़ के लिए तैयारी। लेकिन आखिरत के लिए बोलते जो होगा देखा जाएगा। आजकल लोगों की एक दलील और है, अरे मौली साहब जो होगा देखा जाएगा। अरे अगर हमें और आपको कहीं जाना हो और अपनी गाड़ी पे जाना हो तो दो चीज़ चेक करते, एक तेल देखते और एक हवा देखते। अगर हम और आप तेल नहीं देखेंगे तो हमें और आपको तेल लेके जाना पड़ेगा, मसाइल खड़े हो जाएंगे। गाड़ी को चेक कर लेते भैया दूर जाना है। अब अगर गाड़ी हमारी फंस गई जंगल में, तेल नहीं है तो क्या कीजिएगा, फंसे रहिए। तो पहले से चेक, और उसमें देखिए सिग्नल आते रहता, भैया तेल डाल लीजिए, तेल डाल लीजिए, तेल डाल लीजिए। दुनिया में अल्लाह ताला बहुत सारे सिग्नल दिखाते आखिरत के लिए, किसी को हार्ट अटैक आया चला गया, साथ में था है ही नहीं, अरे भाई सिग्नल है तैयारी कर ले भाई, सिग्नल सिग्नल कितने नज़र आ रहे हैं, लेकिन हम और आप तैयारी कर रहे कि नहीं कर रहे? बोले नहीं मैं तो सबसे आखिर में मरूंगा। अरे आखिर में मरिएगा तो जनाजा कौन पड़ेगा? काहे को ऐसा सोच रहे हैं भाई, मैं जाऊँगा नहीं जाऊँगा। मेरे भाइयों हर चीज़ की तैयारी दुनिया में पहले हो रही है। अच्छा ये बताइए, इफ्तारी अगर करना हो और इफ्तारी का आइटम लाना हो तो मगरिब के वक्त जाइएगा ख़रीदने या जोहर ही से ख़रीद लीजिएगा? माशाल्लाह ख़वातीन तो जोहर ही से इफ्तारी की तैयारी करती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, फिर भी हम लोग बड़े नाशुक्र हैं, कभी उनका नाम नहीं लेते, सही है कि नहीं? तो इफ्तारी की तैयारी पहले से और आखिरत की तैयारी, बोले जो होगा देखा जाएगा। हाँ यार चल सकता क्या? अच्छा ये बताइए, एक अपने हाथ में एक रिमोट आ गया ना, जानते हैं इस तरह दबाइएगा तो गाड़ी का जो लॉक है ना वो सीटी मारता, इस तरह दबाने से, यानी खुलेगा कि बंद होगा, यानी तो जो पहले कीजिएगा तब ना ऐसा होगा। तो मेरे भाइयों दुनिया के अंदर हर चीज़ के लिए तैयारी और फिक्र पहले से है, आखिरत के लिए पहले से है फिक्र, क्या तैयारी करते जाइए। बस चार सवाल जो हुआ कामयाब। और उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का क्या कहना, अल्लाह हम सब को भी कम से कम सहाबा के करीब तक तो पहुंचा दे। ज़ोर से बोलिए आमीन। क्या मकाम है उनका, कैसा ईमान है उनका। सही इब्न हिब्बान किताबुल जनाइज़ हदीस नंबर 3115, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों की अकल पूरे तरीके से जैसे दुनिया में है कब्र में भी आ जाएगी। अच्छा मुनकर नकीर पूछने आएंगे रब कौन है, ऐसी बात है, तब तो मैं मुनकर नकीर के मुंह में पत्थर डाल दूंगा। हमारा और आपका पासपोर्ट इतना मजबूत है क्या मुंह में डाल देंगे? मेरे भाइयों सहाबा जैसा ईमान अगर है फिर कामयाबी। और वीज़े की बात कर रहा हूँ अभी मैं, आइए एक हदीस सुना देता हूँ, वीज़े वाली हदीस। सही इब्न हिब्बान किताबुल जनाइस हदीस नंबर 3110, बस मुर्दे को दफना के लोग चले गए, मनो मिट्टी डाल दिया और मिट्टी भी ऊपर ही छोड़ के आ गए, इस तरह रगड़ के।
यानी वो जो हाथ में मिट्टी लगी हुई थी वो नहीं कि बाहर ले जाके धोएगा ना, उसी पर रगड़ दिया, रगड़ के आ गए, ठीक है। नमाजी अगर है तो सर की तरफ से नमाज खड़े होगा, ख़त्म। रोज़ादार है, दाएं तरफ से रोज़ा खड़े हो गया, ज़कात भी अदा किया, बाएं तरफ से खड़े हो गए। ओह, सदका और खैरात अदा किए, दिए लोगों के काम आए, नेक काम में आगे बढ़े, पैर की तरफ से खड़े हो गए। और सब ने कहा माँ केवली मतखल, इधर से मत आओ अंदर। ये सब वीज़े हैं, अच्छे वीज़े लगेंगे तो फ़ायदा, और अगर ख़राब लगेगा तो मेरे भाइयों बड़े नुकसान है। नमाजियों खुश हो जाओ, नमाजियों खुश हो जाओ। मुस्तदरक हाकिम के अंदर एक हदीस है, हदीस नंबर 1403। क्या कहते हैं उनके बारे में जो भेजे गए थे, दाउनी ओसल्ली, पहले मुझे नमाज पढ़ने दीजिए। मेरे भाइयों, आज हमारी रात कहाँ गुजर रही है, हमारी नमाज कैसी है, कितने वक्त की हो गई है। नमाजी भी कई तरह के हमारे अंदर पाए जाते हैं, 8 की खाट की 360 की, 8 वाली जुम्मा की पढ़ ली है, खाट वाली जनाजे की पढ़ ली है, वो भी ज़रा कोई ख़ास आदमी रहा तो, और 360 वाली ईद बकरीद की पढ़ ली, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, बस ख़त्म। बोले जो होगा देखा जाएगा, अरे जो होगा देखा जाएगा, ये होगा कुरान और हदीस में जो लिखा हुआ वो होगा भाई। अल्लाह सच्चे, अल्लाह की बात सच्ची है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच्ची है। नमाजियों खुश हो जाओ, खुश हो जाओ। दौनी ओसल्ली, पहले मुझे नमाज पढ़ने दीजिए। अरे नमाज पढ़ लीजिएगा, आप सवाल का जवाब दीजिए आप। दौनी ओसल्ली, पहले नमाज पढ़ने दीजिए। क्या नमाजी की शान निराली है। अरे पढ़ लीजिएगा नमाज, मेरे सवाल का जवाब दीजिए। दौनी ओसल्ली, पहले नमाज पढ़ने दीजिए। मुस्तदरक हाकिम की हदीस सुना रहा हूँ। अरे उस वक्त नमाज वहाँ थोड़े ना भाई, वहाँ अमल नहीं है, अमल कहाँ है वहाँ। लेकिन जो दुनिया में मेहनत करेगा तब उनको वैसा लगेगा, अमल उमल तो ही नहीं वहाँ, ख़त्म। अच्छा क्या सवाल है आपका, बोलिए। वो जो भेजे गए थे उनके बारे में क्या कहते, वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसी नियत पर आप जिंदा थे, इसी पर मरे, कल क़यामत के दिन यही तरीके से उठाए जाओगे। अल्लाह हम सब का खात्मा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर करे, और उठाए भी अल्लाह उसी तरीके पर उठाए, आमीन। मेरे भाइयों, एक दो वाक्या बयान करके मैं आपसे रुखसत हूँगा। आखिरत की फ़िक्र अगर हम और आप नहीं करेंगे तो बड़ा नुकसान, क्योंकि दोबारा लौट के तो आते नहीं। दुनिया के लिए फ़िक्र, जबकि अल्लाह ताला ने दुनिया के मामले में कहा चल के जाओ, सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 आयत नंबर 15, फमशू फी मनाकिबिहा वकुलू मिन रिज़्क़ी। लोगो, रोज़ी रोटी के लिए चल के जाओ और खाओ अल्लाह की रोज़ी रोटी में से। यानी कमाने के लिए हमको चल के जाना है, लेकिन आप सुबह देख लीजिए 10 बजे रोड पर आपको जगह नहीं मिलेगी, आप चले जाइए गाड़ी के अंदर, भीड़ भाड़। क्यों? लोग जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं भाई, ऑफिस जा रहे हैं काम पे, भीड़ भाड़। जबकि अल्लाह बोलते रोज़ी कमाने के लिए चल के जाओ। अल्लाह ने रोज़ी का वादा कर रखा है लेकिन बख्शिश का वादा नहीं किया है, ये नहीं किया कि मैं बख्श दूंगा, ना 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 ना। जिसका वादा है उसके लिए कोशिश है, और जिसका वादा नहीं है उसके लिए कोई कोशिश नहीं हो रही। मेरे भाइयों, इस दुनिया के अंदर इंसान ही ऐसा है जो कमाता है उसके बावजूद भी सुसाइड कर लेता है। कभी जानवर को आपने कमाते हुए देखा है, लेकिन आज तक किसी जानवर ने सुसाइड नहीं किया, खुदकुशी नहीं की। शेर को तो पिंजरे में गोश्त मिलता है, मिलता कि नहीं मिलता, रोटी और बूटी, बूटी बराबर से पहुंच जा रही है मेरे भाई। इसलिए अल्लाह ने कहा चल के जाओ, दुनियावी मामले में चल के जाना है और आखिरत के मामले में। सूरह ज़ारियात सूरह नंबर 51 आयत नंबर 50, फ़फिर्रु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भाग के जाओ। मिसाल के तौर पर अगर इस प्रोग्राम में ये ऐलान हो कि जितने लोग आएंगे उन सब के लिए खाने का इंतज़ाम रहेगा, जगह रहेगी या चली जाएगी? अगर किसी मस्जिद में मुतवल्ली साहब ये ऐलान कर दे, अमीर साहब मौजूद हैं, अगर ऐलान कर दे कि फजर में जितने लोग आएंगे सबको 500-500 रुपया मिलेगा, उस मस्जिद में जगह मिलेगी या खाली रहेगी? मेरे भाई, 500 के लिए जगह फुल। अगर किसी के पास एक बेटा है तो उसको 1000 मिलेगा, और दो बेटे हैं तो 1500 रुपया मिलेगा। अब कितने ने दो के बाद बंद करा लिया है, एक के बाद अभी नहीं, दो के बाद कभी नहीं। अगर 3-4 बेटे और होते तो कितने पैसे मिलते? तो पैसे के लिए अलार्म भी लगा के रखता है, अमीर साहब ऐलान किए हुए हैं कि जो आएंगे उनको ही, और बीवी को भी बोलता है देख उठा देना, उठाएगी कि नहीं उठाएगी, उठा देना देख, और सब बच्चों को लेकर जाएंगे।
मेरे भाइयों, अल्लाह ने जन्नत का वादा कर रखा है, पूरी दुनिया अल्लाह ने मुट्ठी में दे रखा है। सुना दूं एक हदीस, रकअतल फजर खैर मिन दुनिया व मा फीहा, सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद हदीस नंबर 725। बिल ग्रेट्स नंबर वन है क्या अभी पैसे में? ओ भाई है क्या, नंबर वन है? अंबानी को तो जानते हैं आप लोग, अदानी को भी जानते हैं, अजीम प्रेम जी को जानते हैं, सबसे बड़ा मालदार कौन है? अंबानी। सही कहा आपने, इधर से कोई जवाब? अरे बिल ग्रेट्स, यस यस, और कोई जवाब? ना, अभी मौली साहब बताने जा रहे हैं जवाब। पूरी दुनिया में सबसे बड़ा मालदार वो है कौन, जिसने फजर की दो रकत सुन्नत पढ़ ली। फर्ज पढ़ लेगा तो उसकी हालत क्या हो जाएगी, सिर्फ सुन्नत पढ़ ली बस, अल्लाह अकबर। फजर के वक्त की दो रकत सुन्नत जिसने पढ़ ली, पूरी दुनिया उसके मुट्ठी में आ गई। रिलायंस कंपनी का वो है ना, बोले कर लो दुनिया मुट्ठी में, वो तो अकेले कर रहा है। हम लोगों का क्या होगा, अगर फजर की दो रकत सुन्नत पढ़ लेंगे तो अंबानी भी अंदर, अदानी भी अंदर, प्रेम जी भी अंदर, बिल ग्रेट्स भी अंदर। मेरे भाई हो, इतना बड़ा पैसा मिल रहा है और आप पैसा लेने को तैयार नहीं है? फिक्र, आखिरत की फिक्र कीजिए, बड़ा फायदा होगा। आइए वाक्या देखते हैं, एक दो वाक्य। क्या फिक्र थी, एक हदीस सही मुस्लिम किताबुल इमारा किताब नंबर 33 हदीस नंबर 1833 1833 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन इस्तामल्लाहु मिनकुम अला अमलिन फकतमना, मैंने किसी को अगर जिम्मेदार बना दिया या गवर्नर बना दिया, अगर उसने छुपा लिया एक सुई के बराबर भी, तो कल क़यामत के दिन गद्दारी होगी। आजकल ओहदे के लिए सब मर रहा है, दिल में ख्वाहिश है जितने मुसल्ली उतने मुतवल्ली। भाई मैं मुतवल्ली रहूँगा, भाई मुतवल्ली रहूँगा, सदर बनाते क्या, सिक्रेटरी बनाते क्या, भाई खजानची बनाते क्या, तो आता वरना नहीं आता। अच्छा मेरे भाई हो, ओहदा लेना आसान है, निभाना मुश्किल है। आखिरत की फिक्र रहेगी तब निभा पाएंगे। भाइयों बहनों, अच्छे दिन आने वाले हैं, वोट मिल गया, फिर 5 साल के बाद मिलेंगे, क्या होगा नहीं होगा वो पता नहीं, तैयारी, आखिरत की फिक्र। ये हदीस मैंने एक जगह बयान की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये हदीस बयान की, अल्लाह के सामने खड़े होने का डर, एक सहाबी खड़े हो गए, गवर्नर थे कहीं के वो, या रसूल अल्लाह इकबल अन्नी आमलक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं रिजाइन करता हूँ, इस्तीफा देता हूँ, कबूल कर लीजिए। क्यों, अभी आपने सुनाया ना कि अगर सुई बराबर भी कोई चीज़ छुपा ली तो कल क़यामत के दिन गद्दारी होगी, मैं अल्लाह के सामने हिसाब नहीं दे सकता। और आज तो बड़े बड़े घोटाले हो रहे हैं, कौम का पैसा खाया जा रहा है, कौम के माल को अपना माल समझा जा रहा है, गबन किया जा रहा है, हिसाब देते नहीं, कितने लोग ओहदा छोड़ते नहीं, किताब पर किताब लिखी जा रही है, धक्के पर धक्के मारे जा रहे हैं। ना आए एक हदीस पर अल्लाह वाले लोग ओहदा छोड़ देते। मैंने एक जगह ये हदीस सुनाई तो एक मस्जिद के मुतवल्ली आया और कहा, मौली साहब अब मन करता है कि मैं रिज़ाइन कर दूँ। मैंने कहा, अरे भैया ऐसे लोग रहते कहाँ है, प्लीज़ आप रहिए, आप रहिएगा तो मस्जिद और आगे बढ़ेगी, आप मत इस्तीफा दीजिए, क्यों दे रहे हैं, आखिरत की फिक्र। अब आखिरी वाक्या बयान करके आपसे रुख्सत होऊंगा। क्या फिक्र थी सहाबे कराम को, अलविदाया व निहाया जिल नंबर 7 सफ़ा नंबर 146, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रात में असलम के साथ जा रहे हैं, अपने नौकर के साथ। असलम असलम, चलिए कहाँ चलते हैं, रात में गश्त कर रहे हैं। जिम्मेदार बनना आसान है, जिम्मेदारी निभाना मुश्किल है। जिम्मेदार बनना आसान है, जिम्मेदारी निभाना मुश्किल है। मेरे भाइयों, रात में निकले गश्त कर रहे हैं असलम, वो जो झोपड़ी नजर आ रही है वहां चलते हैं क्या? चले चलते हैं असलम। अस्सलाम अलैकुम या असहाब ज़ौ, सलाम अलैकुम, अंदर आऊं क्या? तो अंदर एक औरत है जो जवाब देती है, नीयत सही है तो आइए वरना चले जाइए। आहा, आज तो फोटो खींचा जा रहा है, बैनर लगाए जा रहे हैं, शाल पहनाते हुए सेल्फी। मेरे भाइयों, सेल्फी का भूत सवार है, रियाजत में सेल्फी, इबादत में सेल्फी, इमामत में सेल्फी, खिताबत में सेल्फी, बस आपको बटन दबाने आना चाहिए, सेल्फी। डूब रहा है तो सेल्फी, हर जगह फोटो लगा के रखे हुआ है। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को वो बुढ़िया वो औरत जानती ही नहीं है कि ये अमीरुल मोमिनीन मेरे घर पे। आहा नहीं, ठीक है आऊँ अंदर, आ जाइए अंदर। पहुँच गए, कैसा चल रहा है? कसर बिन लई लो वल बर्क, रात भी है, अंधेरी है और ठंडक भी ज्यादा है।
فَمَا بَالُ هَؤُلَاءِ الصِّبْيَةِ يَتَزَاغَوْنَ، یہ بچے لوگ رو کیوں رہے ہیں؟ مِنَ الْجُوعِ، بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں، بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں. اس کے بعد اس عورت نے کہا اللہ اکبر، اچھا وہ ہڈیا پر کیا بن رہا ہے؟ پانی ابال رہی ہوں، ما ان اعللم بہ حتی ینامو اللہ یحکم بیننا و بین عمر، میں پانی ابال رہی ہوں تاکہ بچوں کو یہ لگے کہ امی کھانا بنا رہی ہے اور کل قیامت کے دن اللہ میرے اور عمر کے درمیان فیصلہ کرے گا. اس بیچاری کو یہ نہیں معلوم کہ جس سے وہ بات کر رہی ہے وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. ذمہ داری کا احساس ذمہ داروں کو. فبکا عمر، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور کہا اسلم چلیے آئیے آئیے، اسلم اٹھائیے، آٹا اٹھائیے میرے پیٹ پر لا دیے، گھی وغیرہ میرے پیٹ پر لا دیے، میں آپ کا نوکر ہوں، میں اٹھا لیتا ہوں. اسلم انت تحمل وزری یوم القیامہ، اسلم کل قیامت کے دن کیا تم میرا بوجھ اٹھاؤ گے؟ میرے بھائیو یہ احساس. لے کر آئے، کھانا پکایا، بچوں کو کھلایا. اس کے بعد ایک دوسری روایت میں ہے کہ اس عورت سے کہا کل عمر سے ملنے کے لیے چلے آنا، بتایا نہیں کہ میں ہی عمر ہوں. میرے بھائیو یہ ہے ذمہ داری کا احساس. آج کل ہم اور آپ نام کے لیے مرتے ہیں، کاش کام کے لیے مرتے تو کتنا بڑا فائدہ ہوتا. جب وہ عورت صبح میں پہنچی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے، تو اس کی حالت کیا ہوئی ہوگی؟ ارے یہ تو یہی چہرہ ہے جو رات میں میرے گھر پہ تھا اور میں نے کیا کیا کہا. آج ذمہ داروں کو بھی چاہیے غصے میں نہ آئے، جبکہ دیکھیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ہی ہو رہا ہے کہ اللہ فیصلہ کرے گا، تو اس وقت بول سکتے تھے کہ میں ہی ہوں. بولے نا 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 نا، ذمہ دار بننا میرے بھائی وہ بہت مشکل کا کام ہے، سب کو جھیلنا پڑتا ہے، لیکن آخرت کی فکر جن کو ہے وہ دنیا میں لوگوں کے لیے زندہ ہیں. اب میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے ایک آخری بات بیان کرنے کو رخصت ہوں گا. ماں بہنوں میں بھی آخرت کی فکر بہت زیادہ، یہ آخری بات ہے. صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6527، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحشرون حفاتن عراتن غرلن، تم ننگے بدن بغیر ختنہ کیے ہوئے بغیر کپڑے کے سب اٹھائے جاؤ، کچھ نہیں رہے گا، ویسے ننگے سب اٹھائے جاؤ گے. تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اوہ تب تو الرجال والنساء ينظروا بعضهم الى بعض، کہ عورت و مرد سب ایک دوسرے کو تاک رہے ہوں گے. دیکھیے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی فکر ہے کہ کوئی مرد لوگ ہم کو نہ تاکے وہاں. کاش کہ ہماری ماں و بہنوں میں یہ بھی فکر ہو جائے کوئی تاکے نہیں. آج کل تو تکوانے کے لیے جاتی ہے کہ کوئی ہم کو تاکے، مائل کر رہی ہے، مائل ہو رہی ہے، مسائل ہیں کوئی ہم کو دیکھے. اور اللہ والی عورت یہ ہے کہ وہ گھبراتی ہے کوئی ہم کو نہ دیکھے، کتنی فکر ہے آخرت کی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الامر اشد ایہم ذاکہ، عائشہ وہاں معاملہ بڑا سخت ہوگا، ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھیں گے. تو میرے بھائیو ہمیں اور آپ کو آخرت کی فکر کرنی. یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، ترجمے کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، ہر نفس کو مرنا ہے، موت اٹل حقیقت ہے، چلے جانا ہے، کوئی رہنے کے لیے نہیں آیا. اور تم کو قیامت کے دن پورا پورا بدلہ ملے گا، جو جہنم سے بچا لیا جائے جنت میں داخل کر دیا جائے وہی کامیاب ہے، اور دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو آخرت کی مکمل فکر کرنے کی توفیق دے. آمین. آخر میں آپ تمام حضرات کی شکریہ کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں، پھر کبھی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.